चैनल सोनी न्यूज गुलाबपुरा में आपका स्वागत है। भीलवाड़ा जिले के गुलाबपुरा कश्मीर में शनिवार को गृह मंत्रालय के निर्देश पर आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था की प्रक्रिया सरकार के निर्देश पर मॉक ड्रिल रात्रि 8 बजे से सवा 8 बजे तक। उपखंड अधिकारी रोहित चौहान, पुलिस उपाधीक्षक जितेंद्र सिंह ने टीकम चौराहे पर मौजूद रहकर आंतरिक व्यवस्था को देखा। सायरन बजते ही कस्बे की बत्ती गुल हो गई। एकाएक सायरन बजते ही कई राहगीर सचेत हो गए। कई दोपहिया वाहन चालकों ने चौराहे पर भीड़ देखकर अपने आप ही दोपहिया वाहन की लाइट बंद कर दी। वह खड़े हो गए। कई कस्बे के पेपर वालों वहां की लाइट चालू कर चौराहे से गुजरते देखे। पुलिस प्रशासनिक अधिकारियों ने फटकार लगाई, नागरिक सुरक्षा के बारे में बताया। 15 मिनट के बाद जो ही सायरन वापस बजा तो लाइट चालू हो गई। लोगों ने, कस्बे के दुकानदारों ने अपनी लाइट चालू कर दी। गांधी विद्यालय के सामने एक दुकानदार ने तो मॉक ड्रिल का मजाक उड़ाया और अपनी दुकान की लाइट इन्वर्टर से चालू रखी। समझदार होते हुए भी मॉक ड्रिल के दौरान ऐसे लापरवाह ऐसे ही व्यक्तियों की वजह से लोगों की जान जोखिम में डाल सकते हैं। जबकि सरकार का उद्देश्य आंतरिक नागरिक मॉक ड्रिल के माध्यम से व्यवस्थाओं को रखना है, जिसके लिए सरकार ने अपने प्रचार प्रसार के माध्यम से व सोशल मीडिया पर भी इसके बारे में पूर्व सूचना सभी को दे चुके थे। देखने वाली बात यह है कि ऐसे समय में जबकि हमारे पड़ोसी देश द्वारा गत दिनों ड्रोन से हमले के प्रयास किए जो कि विफल भी रहे, सरकार ने आम लोगों की सुरक्षा के लिए सेना के जवानों ने सीमा पर ही ऐसे ड्रोन हमलों को तहस-नहस कर दिया था। हम सभी दर्शकों से भी उम्मीद करेंगे कि सरकार के दिशा निर्देशों की पालना करें, मॉक ड्रिल के नियमों की पालना करें, सावधान रहें, सचेत रहें। देखते रहे क्षेत्र का विश्वसनीय लोकप्रिय यूट्यूब चैनल सोनी न्यूज गुलाबपुरा। जय हिंद, वंदे मातरम।